अरे फुलझड़ी सुन तो ले। क्या है? मुझे टच मत करो, बता रही हूँ मैं। अरे और किसे करूँ? किसी को कर लो। एक 4,000 की ड्रेस तो तुमसे दिवाई नहीं गई। पहले योर ड्रेस तो देख लूं। मेरे कपड़े मत खींचो, बता रही हूँ। ए फुलझड़ी इतना गुस्सा लेके कहाँ जाएगी? कैसा प्यार आ रहा। 4,000 की ड्रेस के सामने सारा प्यार खत्म हो गया था। अरे सुन तो ले, मैं तो तुझ पर 4 लाख लुटा दूं। मगर ना समझ में आ रही, थूतड़ी पर मुक्का मारूंगी। ओहो, ड्रेस नहीं तो टच भी नहीं। अच्छा ले लिए कल। अब भी गुस्साई हूँ मैं, हील्स और लूंगी। मौके का फायदा उठा रही।